ओम श्री गणेशाय नमः। श्री जानकी वल्लभो विजयते। श्री रामचरितमानस किष्किंधा कांड। ओमा राम सम हित जग माही, गुरु पितु मात बंद प्रभु नाही। सुर नर मुन सब के यह रीति, स्वार्थ लाग करें सब प्रीति। हे पार्वती, जगत में श्री राम जी के समान हित करने वाला गुरु, पिता, माता, बंधु और स्वामी कोई नहीं है। देवता, मनुष्य और मुनि सबकी यह रीति है कि स्वार्थ के लिए ही सब प्रीति करते हैं। बाल त्रास व्याकुल दिन राति, तन बहु व्रण चिंता जर जाती। सोई सुग्रीव की न कपिराऊ, अति कृपाल रघुवीर सुभाऊ। जो सुग्रीव दिन रात बाली के भय से व्याकुल रहता था, उसके शरीर में बहुत से घाव हो गए थे और जिसकी छाती चिंता के मारे जला करती थी, उसी सुग्रीव को उन्होंने वानरों का राजा बना दिया। श्री रामचंद्र जी का स्वभाव अत्यंत ही कृपालु है। जानत हूँ अस प्रभु परिहरहि, काहे न विपत जाल नर परहि। पुण्य सुग्रीव है लीन बुलाई, बहु प्रकार नृप नीति सिखाई। जो लोग जानते हुए ऐसे प्रभु को त्याग देते हैं, वे क्यों न विपत्ति के जाल में फंसे। फिर श्री राम जी ने सुग्रीव को बुला लिया और बहुत प्रकार से उन्हें राजनीति की शिक्षा भी दी। कह प्रभु सुन सुग्रीव हरीसा, पुर न जाऊं 10 4 वरीसा। गत ग्रीसम बरसा ऋतु आई, रहे निकट शैल पर छाई। फिर प्रभु ने कहा, हे वानरपति सुग्रीव सुनो, मैं 14 वर्ष तक गांव बस्ती में नहीं जाऊंगा। ग्रीष्म ऋतु बीतकर वर्षा ऋतु आ जाती है, अतः मैं यहाँ पास ही पर्वत पर टिका रहूंगा। अंगद सहित करहूं तुम राजू, संतत हृदय धरेऊ मम काजू। जब सुग्रीव भवन फिर आए, राम प्रवर्षण गिर पर छाए। तुम अंगद सहित राज्य करो, मेरे काम का हृदय में सदा ध्यान रखना। तदंतर जब सुग्रीव जी घर लौट आए, तब श्री राम जी प्रवर्षण पर्वत पर जा टिके। प्रथम देवन गिर गुहार राखे, रुचिर बनाए। राम कृपा निधि कछु दिन, वास करेंगे आए। सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय। देवताओं ने पहले से ही उस पर्वत की गुफा को सुंदर बना रखा था। उन्होंने सोच रखा था कि कृपा की खान श्री राम जी कुछ दिन यहाँ कर निवास करेंगे। सुंदर वन कुसुमित अति शोभा, गुंजत मधुप निकर मधुलोभा। कंद मूल फल पत्र सुहाए, भय बहुत जवते प्रभु आए। सुंदर वन फूला हुआ अत्यंत सुशोभित है, मधु के लोभ से भौरों के समूह गुंजार रहे थे। जब वे प्रभु आए, तब से वन में सुंदर कंद मूल फल और पत्तों की बहुतायत हो गई। देखे मनोहर शैल अनूपा, रहे तहाँ अनुज सहित सुरभूपा। मधुकर खग मृग तनुधरि देवा, करें सिद्ध मुनि प्रभु के सेवा। मनोहर और अनुपम पर्वतों को देखकर देवताओं के सम्राट श्री राम जी छोटे भाई सहित वहां रह गए। देवता, सिद्धि और मुनि भौरों, पक्षियों और पशुओं के शरीर धारण करके प्रभु की सेवा करने लगे। मंगल रूप भयो बंतवते, कीन निवास रमापति जवते। फटिक सिलाते शुभ्र सुहाई, सुख आसीन तहाँ दो भाई। जब से रमापति श्री राम जी ने वहां निवास किया, तब से वन मंगल स्वरूप हो गया। सुंदर स्फटिक मणि की एक अत्यंत उज्ज्वल शिला है, उस पर दोनों भाई सुख पूर्वक विराजमान रहते हैं। कहत अनुज सन कथा अनेका, भगत विरत नृपनीत विनेका। वर्षा काल मेघ नव छाए, गरजत लागत परम सुहाए। श्री राम जी छोटे भाई लक्ष्मण जी से भक्ति, वैराग्य, राजनीति और ज्ञान की अनेकों कथाएं कहते हैं। वर्षा काल में आकाश में छाए हुए बादल गरजते हुए बहुत ही सुहावने लगते हैं। लक्ष्मण देख मोर गण नाचत वारिद पेख, ग्रही बिरत रत हर्ष जस। विष्णु भगत कहूँ देख, सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय। श्री राम जी कहने लगे, हे लक्ष्मण देखो, मोरों के झुंड बादलों को देखकर नाच रहे हैं। जैसे वैराग्य में अनुरक्त गृहस्थ किसी विष्णु भक्त को देखकर हर्षित होते हैं। घन घमंड नव गरजत घोरा, प्रियाहीन डरपत मन मोरा। दामिन दमक रहन घन माही, खल के प्रीत जथा थिर नाही। आकाश में बादल घुमड़ घुमड़ कर घोर गर्जना कर रहे हैं। सीता जी के बिना मेरा मन डर रहा है। बिजली की चमक बादलों में ठहरती नहीं, जैसे दुष्ट की प्रीति स्थिर नहीं रहती,
वर्षद जलद भूमि निराए, जथा नवहि बुध विद्या पाए। बूंद अघात सहे गिर कैसे, खल के वचन संत सहजे से। बादल पृथ्वी के समीप आकर नीचे उतरकर बरस रहे हैं, जैसे विद्या पाकर विद्वान नम्र हो जाते हैं। बूंदों की चोट पर्वत कैसे सहते हैं, जैसे दुष्टों के वचन संत सहते हैं। क्षुद्र नदी भर चरी तोराई, जस थोरे हो धन खल इतराई। भूमि पर दवा डावर पानी, जन जीव है माया लपटानी। छोटी नदियां भरकर लुटाती हुई चल रही हैं जल को, जैसे थोड़े धन से ही दुष्ट इतरा जाते हैं, मर्यादा का त्याग कर देते हैं। पृथ्वी पर पड़ते ही पानी गंदला हो जाता है, जैसे शुद्ध जीव के माया लिपट गई हो। समिट समिट जल भरें तलावा, जिम सदगुण सज्जन पहि आवा। सरिता जल जल निधन महु जाई, होय अचल जिम जिब पहराई। जब जल एकत्रित होकर तालाब में भर रहा है, जैसे सद्गुण सज्जन के पास चले आते हैं। नदी का जल समुद्र में जाकर वैसे ही स्थिर हो रहा है, जैसे जीव श्री हरि को पाकर अचल हो जाता है। हरित भूमि तृण संकुल, समुझ परहि नहि नाथ पंथ। जिम पाखंड बादते, गुप्त होय सदग्रंथ। सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय। पृथ्वी घास से परिपूर्ण होकर हरी हो गई है, जिससे रास्ते समझ नहीं पड़ते। जैसे पाखंड मत के प्रचार से सदग्रंथ लुप्त हो जाते हैं। दाद और धुन चहु दिशा सुहाई, वेद पढ़े जन बट समुदायी। न पल्लभ भय बिटपने का, साधक मंजस मिले विवेका। चारों दिशाओं में मेढकों की ध्वनि ऐसी सुहावनी लगती है, मानो विद्यार्थियों के समुदाय वेद पढ़ रहे हों। अनेकों वृक्षों में नए नए पत्ते आ गए हैं, जिससे वे ऐसे हरे भरे एवं सुशोभित हो गए हैं, जैसे साधक का मन विवेक ज्ञान प्राप्त होने पर हो जाता है। अर्क जवाश पात बिनु भयो, जस सुराज खर उद्यम गयो। खोजत गतहु मिलह नहीं धूरी, करें क्रोध जिम धर्म है दूरी। मदार और जवासा बिना पत्ते के हो गए हैं, जैसे श्रेष्ठ राज्य में दुष्टों का उद्यम जाता रहा हो। धूल कहीं खोजने पर भी नहीं मिल रही, जैसे क्रोध धर्म को दूर कर देता है। सस्य संपन्न सोह मह कैसी, उपकारी के संपत्ति जैसी। निस्तम घन खद्योत वे राजा, जन दंधवे कर मिला समाजा। अन्न से युक्त लहलाती खेती पृथ्वी कैसी सुशोभित हो रही है, जैसे उपकारी पुरुष की संपत्ति रास्ते में घने अंधकार में जुगनू शोभा पा रहे हैं, मानो दम्बियों का समाज आज उठा हो। महाभ्रष्ट चले फूट के आरी, जिम स्वतंत्र भय बिगरह नारी। कृषि निरावह चतुर किसाना, जिम बुध तज है मोद मदनाना। भारी वर्षा से खेतों की क्यारियां फूट चली हैं, जैसे स्वतंत्र होने से स्त्रियां बिगड़ जाती हैं। चतुर किसान खेतों को गिरा रहे हैं, खेतों को निरा रहे हैं, उनमें से घास आदि को निकाल कर फेंक रहे हैं। जैसे विद्वान लोग मोह मद और मान का त्याग कर देते हैं। देखिए त चक्रवाग खग नाही, तिन्ह पाए जिम धर्म पराही। वो सरवर से तरण नह जामा, जिम हरिजन ही उपजन कामा। चक्रवाक पक्षी दिखाई नहीं दे रहे हैं, जैसे कलयुग को पाकर धर्म भाग गए हों। ऊसर में वर्षा होती है, पर वहां घास तक नहीं उगती, जैसे हरि भक्त के हृदय में काम नहीं उत्पन्न होता। विविध जंतु संकुल महिराजा, प्रजा बाढ़ जिम पाए सुराजा। जहाँ जहाँ रहे पथिक थके नाना, जिम इंद्रिय गण उपजे ज्ञाना। पृथ्वी अनेक तरह से जीवों से भरी हुई उसी तरह शोभायमान है, जैसे स्वराज्य पाकर प्रजा की वृद्धि होती है। जहाँ तहाँ अनेक पथिक थक कर ठहरे हुए हैं, जैसे ज्ञान उत्पन्न होने पर इंद्रियां शिथिल होकर विषयों की ओर जाना छोड़ देती हैं। कबहू प्रबल बह मारुत जहत मेघ बिलाहे, जिम कपूत के उपजे कुल सद्धर्म नशाहे। कभी कभी वायु बड़े वेग जोर से चलने लग जाती है, जिससे बादल जहाँ तहाँ गायब हो जाते हैं। जैसे कुपुत्र के उत्पन्न होने से कुल में उत्तम धर्म नष्ट हो जाते हैं। कहूँ दिवस मह निवेदितम, कवहु को प्रगट पतंग। बिन शय उपजे ज्ञान जिम पाए, कुसंग सुसंग। सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय।
कभी दिन में घोर अंधकार छा जाता है और कभी सूर्य प्रकट हो जाता है, जैसे कुसंग पाकर ज्ञान नष्ट हो जाता है और सुसंग पाकर उत्पन्न हो जाता है। बोलो सियापत रामचंद्र की जय। आप सभी को बार बार धन्यवाद, सादर नमस्कार।